हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल स्वाद उत्तराखंड का में। मैं रीना पवार और आज मैं बनाने वाली हूँ वेज पुलाव। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पर उससे पहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और बेल आइकन प्रेस करना होगा ताकि आपको मेरी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम पुलाव में डालेंगे मटर, गाजर और गोभी। इस चीज़ का हम आज पुलाव बनाने वाले हैं। हमने प्रेशर कुकर के अंदर तेल डाल दिया है। अब हम इसको गर्म होने देंगे अच्छे से। गर्म हो चुका है। अब हम इसमें जीरा डालेंगे, लहसुन और प्याज डाल देंगे इसके अंदर। अब हम इसमें अदरक डालेंगे पिसा हुआ, हम इसको हल्के ब्राउन होने तक इसको पकाते रहेंगे अच्छे से। हमने इसमें 2 चम्मच नमक डाल दिए हैं। अब हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमने इसमें गरम मसाला डाल दिया है 2 चम्मच। अब हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। अब हम इसमें कटी हुई सब्जियां डालेंगे। अब हम इसको थोड़ी देर तक इसको ऐसे भूनेंगे। अच्छे से हम सब्जियों के अंदर और फिर 5 मिनट के बाद इसके अंदर हम चावल डालेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, हमने इसको अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें चावल डालेंगे। हमने इस चावलों को अच्छे से धो रख दिया है। हम अच्छे से इसको मिलाएंगे। थोड़ी देर इसको भुनने के बाद अब हम इसमें पानी डालेंगे। अरे मेरी नहीं, अरे मोटी बात कर लेना। हम थोड़ा सा पानी लेंगे। अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे और 1 से 2 विसिल लगा के इसको बंद कर देंगे। पुलाव पक चुका है।
अब हम इसको सर्व करेंगे अच्छे से। डाल